ये चिड़िया है, इसका नाम तो नहीं पता, पंख कट गया है इसका। इसे पहले पिंजड़े में बिठाएंगे, बहुत छोटी चिड़िया है। अब इसे पिंजड़े में आने के बाद थोड़ा सा खाने को देंगे पानी। इसका पंख कटा हुआ दिख रहा है यहाँ से। तो इसका नाम बताना और कमेंट्स में इसका नाम बताना, इसका नाम क्या रखा जाए। ठीक है, अभी के लिए बाय बाय।